they found my profile looked interesting. It had a little bit of sports, the biking, the acting, the water sports, the social work. They had a lot of options in it. So I think they've been doing my survey for quite some time, and they happened to approach me saying that we want to make this because, as I said, it's a big responsibility. And it's been over, I think, almost two and a half, three months they have been working on it. And actually, it's very quick. They work very quickly, and the apps are made very quickly. But I have so much of information from where putting that together was taking a little time. And finally today, besides about work, as just mentioned, yes, I've been doing films. I'm a wine connoisseur by profession, working with Disney Cruise Line for a couple of years. I've been representing the Maharashtra state in rowing and kayaking. I was the team captain for a few years. So, coming from a very sporty background, then I came up with biking reality shows like the MTV Stuntmania, where I was one of the semi-finalists, the only girl to survive. And there came another reality show called Apollo Flight of the Hawk, which was SUV 4x4 adventure series. And I was the only girl who won, qualified with the boys. And actually, me and my partner, we actually won the show. So all these things, I somehow had a bit forgotten about it. I find people who are related to that industry and they talk about it, it used to be very nice. But because of this app, I happened to reconnect all my life together, and it was a beautiful journey, last for 1 month. And I had all these memories of all the things I did, and everything came up together. Apart from that, I think maybe we'll tell you more about why they chose me, and that will of course give you more insights on this app. And it's lovely to be here, and thank you so much for being a part of this journey. Thanks. A new beginning, Raj. Thank you. Because people are here just watching, they know you very well. Now they are going to know through this great application. It is going to be a great experience for all of us. लेकिन सबसे पहले मुझे ये बताइए सिर्फ मराठी में आप इतने बड़े सेलिब्रिटी हैं, इंग्लिश ऐप रहेगा या मराठी में भी रहेगी? ये एप्लीकेशन लैंग्वेज मराठी, हिंदी, इंग्लिश क्या क्या रहेगी? And how excited you are! मतलब ये आपको लगता है कि ये जैसे और भी रेगुलर मीडिया है, टेलीविजन है, अखबार है, ये तमाम मीडिया है, सोशल मीडिया का एक बड़ा क्या है एप्लीकेशन, आपको लगता है इससे कुछ ज्यादा बेनिफिट होने वाले? पब्लिक के बीच में आप अपनी ज्यादा क्रिएटिविटी को लोगों को पहुंचा पाएंगे? क्या प्लानिंग है आपके पास अबाउट दिस? And as I said, it's going to be like an interaction. जैसे मैं कुछ काम करूँगी तो
not only Maharashtra, will be Hollywood, Hollywood everywhere. So what is your word about it? Thank you.
happy. Smita is a dear friend और ये मराठी एक्ट्रेस में से पहली एक्ट्रेस है जिनका ऐप लॉन्च हुआ है एंड ये बहुत ही अच्छा एक तरीका है जिससे आप अपने फैन से कनेक्ट हो सकते हैं, अपने बारे में उन्हें बता सकते हैं या उन्हें आपका क्या अच्छा बता सकते हैं. सो इट्स रियली ग्रेट बिकॉज आपको फीडबैक मिलता है आपके हर काम का, हर मूवी के रिलीज के साथ या हर काम के साथ आपको फीडबैक यू नो स्पॉन्टेनियसली अपने हैंड में मिल जाता है. सो इट्स वंडरफुल एंड आई विश ऑल द वेरी बेस्ट. एक्चुअली बोथ द वेज बिकॉज फैंस के हाथ में भी एक्ट्रेस है क्योंकि उसके बारे में सब कुछ आपको उधर मिल सकता है, आप उनको जान सकते हैं, उनकी पर्सनल लाइफ या उनकी प्रोफेशनल लाइफ के बारे में आप जान सकते हैं. और वहीं एज एन एक्ट्रेस आपको भी आपके फैंस पसंद कर रहे हैं, नहीं पसंद कर रहे हैं, उन्हें आपको कैसे देखना है या वो क्या एक्सपेक्ट करते हैं आपसे, तो वो भी आपको पता चल रहा है. सो विच इज़ ग्रेट. There are a lot of things coming up soon, so आप बहुत कुछ देखेंगे और I'm sure कि appreciate भी करेंगे. So I'm just can't talk much about it, but wait and watch. Thank you. ये मराठी में पहली बार app launch हो रहा है. App ये जो app है ये Play Store और iOS दोनों में available है. ये free में आप download कर सकते हैं. एक ज़माने में वेबसाइट्स हुआ करती थी, अभी भी है ऑफ कोर्स, लेकिन एज वी ऑल नो टेक्नोलॉजी बहुत बढ़ रही है और इवन एक्टर्स, एक ज़माने में एक्टर्स के बारे में जानना या फिर आपके जो चाहते लाइक योर फेवरेट स्टार्स जो होते थे उनके बारे में या उनकी लाइफ के बारे में जानना बहुत मुश्किल बात हुआ करती थी, लेकिन अब काफ़ी सारे सोशल मीडियम्स आ गए. तो वैसे ही एक ऐप है जहाँ पे आप उनको उनके काफ़ी करीब रहेंगे, उनके डे टू डे एक्टिविटीज़ जान पाएंगे. इतना ही नहीं तो इट विल बी सो मच ऑफ इंटरेक्ट, काफ़ी सारा इंटरेक्शन होगा. मेरे लिए मेरे फैंस बहुत इंपॉर्टेंट है और आज जो भी हूँ उनके वजह से हूँ. और बहुत बार हमें पता नहीं चलता कि उनको क्या पसंद आ रहा है. हम लोग हमारे पसंद की चीज़ें करते हैं लेकिन बाद में पता चलता है कि अरे नहीं, जो भी काम कर रहे हैं आप लोगों के लिए कर रहे हैं, आपको एंटरटेन करने के लिए कर रहे हैं. तो एक यहाँ पे एक मीडियम है जहाँ पे आपकी राय मेरे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, तो आपकी राय भी दिमाग में रख के या फिर डेफिनेटली उसकी रिस्पेक्ट की जाएगी. काफ़ी सारे प्रमोशनल एक्टिविटीज़ रख सकते हैं और मेरा खास करके ये मैं एक धीरे धीरे इसको सोशल, थोड़ा सा सोशल अवेयरनेस बढ़ाना चाहूँगी लोगों में, मेरे फैंस में. आई एम श्योर यू ऑल आई मीन बहुत ही एजुकेटेड, बहुत ही अवेयर हो आप, लेकिन फिर भी एक अच्छा मीडियम होगा, अच्छा इंटरेक्टिव मीडियम होगा. इट विल बी फन ऐप, इट विल बी बहुत सारे कंटेस्ट भी रखेंगे, काफ़ी सारे इंटरेक्शन होगा और जो भी विनर्स रहेंगे दे विल गेट अ चांस टू मीट मी. जैसे मैं काफ़ी इवेंट्स करती हूँ, हमारे इवेंट्स यूजुअली जो मराठी होते इवेंट्स होते हैं काफ़ी महाराष्ट्र में बहुत अलग अलग जगह होते हैं और वहाँ के लोग हम वहाँ पे होते हैं और लेकिन वो मिल नहीं पाते हमसे या फिर एंड इट्स सच अ ग्रेट प्लेजर. उनको सिर्फ एक आके सेल्फी निकालना उनके लिए इतना प्लेजरस हो जाता है. इनफैक्ट आई हैव सीन पीपल वेटिंग फॉर आवर्स, चार चार पाँच पाँच घंटे रुकते हैं. तो ये हम उनकी सीरियसली कदर करते हैं और इसीलिए मैं अगर किसी शहर जा रही हूँ तो आई वॉन्ट टू मेक इट ईजी फॉर देम टू कम. तो एक इंटरेक्शन होने की वजह से उनको भी पता चलेगा कि मैं कहाँ आ रही हूँ, तो आके वो मुझे मिल सकते हैं. जी जी ये आई थिंक आई एम वेरी लकी दैट वे. एक्चुअली मैंने नहीं चुना है उनको, उन्होंने मुझे चुना है. तो बिग बी कंपनी जो है वो मार्केट रिसर्च कर रही है सर्वर में और उनके सर्वर से ये पता चला कि रिसर्च लगा होगा कि जो वर्सटैलिटी मैं काफ़ी वर्सटाइल रही हूँ अपनी लाइफ में, अपने एक्टिविटीज में इवन टुडे, तो उनको उनकी काफ़ी रिसर्च के बाद उन्होंने मुझे चुना है. और गंदे गेम जब वो मेरे पास आए थे कि हमें ये ऐप करना है, मैं थोड़ी दुविधा में थी. इनफैक्ट मैं थोड़ा टाइम लिया था ये डिसाइड करने में और कि मैं क्या ये रिस्पॉन्सिबिलिटी ले पाऊँगी, कर पाऊँगी, ये मुझे ज़रूरी था. तो इस मामले में मुझे नहीं चुनना पड़ा, उन लोगों ने यानी बिग बी ने मुझे चुना है. इसलिए मैं दिल से बहुत शुक्रगुजार हूँ और आई एम रियली वेरी हैप्पी एंड थैंकफुल टू देम. जी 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 जी
हर एक चीज़, जैसे कहते हैं हर एक चीज़ के जैसे फ़ायदे होते हैं, टेक्नोलॉजी के जैसे फ़ायदे होते हैं एग्जैक्टली वैसे नेगेटिव पॉइंट्स भी होते हैं। तो इसके लिए हमें टीम रखेंगे मॉनिटर करने के लिए कि ऐप कैसे चल रहा है एंड किस टाइप के, इट बी अ लॉट ऑफ थिंकिंग हैपनिंग। तो बस आशा करती हूँ कि मेरे चाहते लोग जो मुझे प्यार करते हैं वो सारे डाउनलोड करें। आई एम श्योर ऐसे भी लोग होंगे, बट वी विल हैव अ प्रॉपर स्क्रूटनी एंड हम लोग वैसे मॉनिटर कर पाएंगे।